of the game. It's a rich thing. हेलो फैमिली, तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हमारे पास आया हुआ है एक पोर्टेबल धमाकेदार स्पीकर। ये स्पीकर आता है डायनोरा की तरफ से, डायनोरा थंडर। तो अगर इसकी प्राइसिंग की बात करी जाए तो 1300 रुपए इसकी प्राइसिंग है। इसका परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसकी करंट प्राइसिंग चेकआउट कर सकते हैं। तो स्पीकर इस प्राइस पॉइंट में कुछ ऐसे फीचर्स प्रोवाइड करता है जो हमें अदर स्पीकर्स नहीं कर रहे हैं। तो अगर आप भी 1300 रुपए के आसपास एक स्पीकर लेने की सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए, एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो फटाफट से रेड को ग्रे कर दीजिए ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो बॉक्स के टॉप में डायनोरा थंडर की ब्रांडिंग दी गई है। राइट पार्ट में इसके स्पेसिफिकेशन मेंशन किए गए हैं, जिसके ऊपर आगे हम डिटेल में बात करेंगे। तो फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग हम कर लेते हैं। तो सबसे टॉप में दिए गए हैं इसके डॉक्यूमेंटेशन, इसकी यूजर मैनुअल एंड 1 साल की वारंटी हमें इसमें देखने के लिए मिलती है। इसके अलावा इसके अंदर दी गई है ऑक्स केबल एंड माइक्रो यूएसबी केबल इसको चार्ज करने के लिए। तो स्पीकर 2 कलर ऑप्शन में अवेलेबल है हमारे पास, रेड एंड ब्लैक कलर है। आप इसे येलो एंड ब्लैक में भी परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसका फिजिकल ओवरव्यू हम देख लेते हैं। तो स्पीकर टोटली प्लास्टिक बिल्ड में आता है। तो ब्लैक पार्ट में रबराइज मटेरियल यूज किया गया है जो काफी सॉफ्ट फील देता है। रेड पार्ट टोटली प्लास्टिक बिल्ड है। फ्रंट पार्ट में मेटल स्पीकर ग्रिल दी गई है, यहाँ पे डायनोरा की ब्रांडिंग दी गई है। नीचे के पार्ट में तो रबर पैडिंग दी गई है ताकि अपनी सरफेस पे स्टेबल रहे। टॉप पार्ट में इसके कंट्रोल्स हैं, एम यानी मोड, कॉलिंग बटन, नेक्स्ट एंड प्रीवियस बटन। पीछे के पार्ट में इसका आईओ कंपार्टमेंट दिया गया है। यहाँ सबसे पहले पावर बटन है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट को चार्ज करने के लिए, ऑक्स पोर्ट, टीएफ पोर्ट तो माइक्रो एचडी कार्ड से भी आप सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं। 32 GB तक का कार्ड सपोर्ट करता है। यूएसबी पोर्ट तो पेन ड्राइव की मदद से भी आप इसमें सॉन्ग्स को प्ले कर सकते हैं। तो कनेक्टिविटी के काफी सारे ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं। राइट पार्ट में रबर का एक छोटा सा स्ट्रैप दिया गया इसको कैरी करने के लिए। लेंथ है इसकी 7.6 इंच, विड्थ है इसकी ऑलमोस्ट 2.6 इंच, वेट है ऑलमोस्ट 400 ग्राम। तो स्पीकर 10 वॉट के आउटपुट के साथ आता है। इसमें 5 वॉट का ड्यूअल स्पीकर दिए गए हैं इसके फ्रंट पार्ट में, एंड बैक साइड पे इसका बेस रेडिएटर है। 1500 mAh की बैटरी कैपेसिटी के साथ स्पीकर आता है, एंड इसमें आपको 6 से 8 घंटे तक का प्ले टाइम मिल जाता है मॉडरेट वॉल्यूम पर। बट अगर आप इसे फुल वॉल्यूम में प्ले करते हैं तो 3 से 4 घंटे तक काफी आराम से आप इसे प्ले कर सकते हैं। IPX 4 ये रेटेड है, तो हल्के फुल्के वाटर स्प्लैशेस में कोई भी इशू नहीं आएगा। यानी कनेक्टिविटी के लिए ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट इसमें दिया गया है। तो अब इसको ऑन करके एंड सेटअप करके भी हम चेकआउट कर लेते हैं। तो पावर बटन इसके पीछे के पार्ट में है, ऑन हम कर लेते हैं। The Bluetooth device is ready to pair. तो डायनोरा थंडर यहाँ पे लिखा हुआ चुका है, इसमें हम क्लिक कर देते हैं पेयर। तो ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। साथ ही आप अपने स्पीकर का बैटरी लेवल भी अपने फोन पे चेकआउट कर सकते हैं। तो क्योंकि इसमें एफएम का सपोर्ट भी दिया गया है तो एफएम को भी हम चेकआउट कर लेते हैं। तो एफएम प्ले करने के लिए आपको सबसे पहले इसकी माइक्रो यूएसबी केबल को इसमें इंसर्ट करना होगा। तो माइक्रो यूएसबी केबल एज ए एंटीना इसमें वर्क करती है। इसके बाद एम बटन में सिंगल प्रेस करके एफएम मोड पे एंटर हो जाएगा। The radio mode. तो चैनल को सर्च करने के लिए आपको सिंगल टैप करना है प्ले बटन पे। इसके बाद नेक्स्ट एंड प्रीवियस से आप नेक्स्ट एंड प्रीवियस स्टेशन में स्विच कर सकते हैं। बहुत मुख्य कारण होता है कि तो अब इसका साउंड टेस्ट हम कर लेते हैं। तो साउंड टेस्टिंग के लिए मैं अपने प्रोफेशनल माइक्रोफोन का यूज़ करने वाला हूं। तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करें। साथ ही साउंड टेस्टिंग के लिए मैं नॉन कॉपीराइट म्यूजिक को यूज़ करने वाला हूं। तो अगर आप हिंदी या पंजाबी सॉन्ग्स में इसका साउंड टेस्ट देखना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty.
अब बात कर लेते हैं मेन पार्ट यानी इसके साउंड आउटपुट की। तो सबसे पहले बेस की बात की जाए तो 10 वॉट इसका आउटपुट है एंड 10 वॉट के हिसाब से अच्छा खासा इसका बेस आउटपुट है। तो अगर आप सेम प्राइस पॉइंट में आने वाले स्पीकर्स देखते हैं, मोस्ट ऑफ द कंपनी 5 वॉट के स्पीकर्स प्रोवाइड करती है, तो ये स्पीकर उनको आराम से बेस में बीट कर देगा। बेस की जो थंब है इसमें काफी अच्छी फील होती है। अगर आप इसे 50% पे प्ले करते हैं तो उसमें भी काफी अच्छी फील होती है एंड 100% पे तो क्या ही कहना है। हाइज यानी ट्रेबल्स की बात की जाए तो उसमें भी काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्म करता है। अब अगर वोकल्स यानी मिड्स की बात की जाए तो वोकल्स क्लैरिटी इसकी ज़बरदस्त है। तो अगर आप मूवीज़ देखते हैं, ऑनलाइन शोज देखते हैं, तो वोकल्स क्लैरिटी में आपको कोई भी इशू फेस नहीं होगा। अब अगर डिस्टॉर्शन की बात करी जाए तो उसको मैंने 100% वॉल्यूम में प्ले करा एंड इसके साउंड ने मुझे शॉक कर दिया। साउंड आउटपुट इसका काफ़ी क्लियर है, 100% पे भी इसमें डिस्टॉर्शन मुझे फील नहीं हुआ। हाँ, कुछ सॉन्ग्स होते हैं जिसमें हल्का डिस्टॉर्शन फील होता है बट वो काफ़ी मामूली सा होता है। कुछ सॉन्ग्स में डिस्टॉर्शन फील होता है, कुछ में नहीं होता है, बट जो डिस्टॉर्शन इसका लेवल है बहुत ज़्यादा कम है, ना के बराबर आप इसे बोल सकते हैं। लाउडनेस की बात करिए तो 10 वॉट का इसमें आउटपुट है। 10 वॉट के हिसाब से इसकी लाउडनेस जबरदस्त है। एक मीडियम साइज के रूम के लिए ये इनफ है। तो ओवरऑल साउंड की बात की जाए तो 1300 रुपए के हिसाब से काफी तगड़ा इसका साउंड परफॉर्मेंस है। तो अब जब साउंड सुन रहे हैं, आप डायनोरा के माइक्रोफोन के थ्रू सुन रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको इसकी माइक्रोफोन क्वालिटी कैसी लग रही है। तो अब बात कर लेते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स की। तो सबसे पहला प्रोज है इसमें इनबिल्ट माइक्रोफोन का सपोर्ट दिया गया है, तो कॉल को डायरेक्टली आप अपने स्पीकर में अटेंड कर सकते हैं एंड इसमें काफी सारे कनेक्टिंग ऑप्शंस दिए गए हैं। ऑक्स, यूएसबी एंड टीएफ का सपोर्ट है जो इस प्राइस पॉइंट में मोस्ट ऑफ द स्पीकर हमें देखने के लिए नहीं मिलते हैं एंड एफएम का भी इसमें सपोर्ट दिया गया है जो इसके लिए एक प्लस पॉइंट है। कॉन्स की बात की जाए तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से कंपनी ने अच्छे खासे फीचर्स इसमें प्रोवाइड करे हैं, बट फिर भी कॉन की बात की जाए तो माइक्रो यूएसबी का इसमें सपोर्ट है। तो अब इन द लास्ट बात आती है कि आपको स्पीकर परचेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले इसका प्राइस पॉइंट देखा जाएगा 1300 रुपए। 1300 रुपए में आपको 10 वॉट का आउटपुट मिल रहा है एंड इसकी लाउडनेस भी 10 वॉट जितनी है। अदर स्पीकर्स की तरह नहीं है कि आपको 10 वॉट का तो प्रोवाइड कर दिया है बट उसकी लाउडनेस 5 वॉट के स्पीकर जितनी दे दी है। इसमें आपको एक्चुअल 10 वॉट वाली लाउडनेस मिलेगी एंड बेस आउटपुट भी जबरदस्त मिलेगा इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से। इसके अलावा काफी सारे इसमें कनेक्टिंग ऑप्शन है, चाहे वो यूएसबी है, टीएफ है, ऑक्स है, एफएम का भी इसमें सपोर्ट है जो काफी अच्छे से वर्क करता है। इसका हम ऑलरेडी टेस्ट कर चुके हैं। एक कॉन भी इसका है, इसमें माइक्रो यूएसबी पोर्ट का सपोर्ट दिया गया है, टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट इसमें नहीं है। बट अगर मैं टाइप सी पोर्ट में से साउंड में से चुनूं तो मैं साउंड को प्रेफर करूंगा। तो अगर आपका बजट काफी कम है, 1300 रुपए के आसपास आपका बजट है, आप एक ऐसा स्पीकर परचेस करना चाहते हैं जिसकी लाउडनेस जबरदस्त हो, बेस काफी अच्छा हो, वोकल्स काफी क्लियर हो, जिसमें आपको काफी सारे कनेक्टिंग ऑप्शंस मिल जाए, चाहे वो यूएसबी हो, ऑक्स हो, टीएफ एंड एफएम का भी आपको सपोर्ट चाहिए, तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो काफी सारे स्पीकर्स आपने चेकआउट करे होंगे मेरे चैनल पे। 5 वॉट का स्पीकर अदर कंपनी प्रोवाइड करती है जो काफी पॉपुलर ब्रांड है। आप सेम प्राइस पॉइंट में इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। साउंड के मामले में ये उनको बीट कर देगा। ऑल राइट गाइस, तो ये था हमारा आज का वीडियो। तो आपको स्पीकर कैसा लगा, क्या आप इसे परचेस करना पसंद करेंगे, यानी इससे रिगार्डिंग आपके मन में कुछ क्वेश्चंस है जो आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब एंड मेरा नाम है ऋतिक एंड मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।